हिंदी की तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियोज की जानकारी भी आपको मिलती रहे, इसके लिए घंटी भी दबाएं। मुस्कुराते रहिए, समस्याएं बोझ नहीं बनेगी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से डेली करंट अफेयर्स की 9 और 10 अगस्त की इस सीरीज़ के अंदर। मैं हूं आपका दोस्त आदि गणेश। वीडियो को आपको लाइक कर देना है अभी और सभी मित्रों को शेयर कर देना है। शुरुआत करते हैं। किसने 23 बार माउंट एवरेस्ट को फतेह करने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है? कामी रीता ने 23 दफ़ा माउंट एवरेस्ट को फतेह करके ये विश्व रिकॉर्ड बनाया है। अगला प्रश्न, हाल ही में किस देश में सुपर टाइफून को लेकर रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है? चीन के अंदर। टू द पॉइंट होते हैं हमारे प्रश्न, कम समय में अच्छा मैटर देने की कोशिश रहती है, तो प्रयास करें ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को शेयर करें ताकि उनका समय भी बच सके और अच्छी तैयारी भी कर सके। अगला प्रश्न, एशियाई विकास बैंक ने किस राज्य में सड़क निर्माण और सुधार के लिए $200 मिलियन ऋण को मंजूरी दी गई है? महाराष्ट्र राज्य के लिए। अब हम बात करेंगे 66वें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार की। 66वें, यहाँ पर 64 मिसटाइप हो गए, 66वें है ये। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का जो पुरस्कार मिला है वो आदित्य धर को मिला है उरी फिल्म के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता की हम बात करें तो आयुष्मान खुराना को मिला है अंधाधुन जो फिल्म थी इनकी, उसके लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार कीर्ति सुरेश को मिला है और बेस्ट फीचर फिल्म का मिला है हेलारो गुजराती की जो है। अगला है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने लघु बचत प्रोत्साहन योजना शुरू की है? ओडिशा राज्य सरकार ने। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसने समग्र शिक्षा जल सुरक्षा अभियान शुरू किया है? तो रमेश पोखरियाल निशंक ने ये शुरू किया है। अगला प्रश्न, भारत की पहली अंडर वाटर ट्रेन कहाँ शुरू की जाएगी? पश्चिम बंगाल में। ध्यान रखिएगा इस प्रश्न को। और हाल ही में किसे MS स्वामीनाथन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो केनेथ M क्वीन को स्वामीनाथन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगला है, 16वें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल का आयोजन राजस्थान के किस शहर में किया जाएगा? जयपुर के अंदर। ध्यान रखिएगा इसे भी। अगला प्रश्न है, हाल ही के आंकड़ों के अनुसार राजस्थान में कितने गांव फ्लोराइड से प्रभावित है? तो 16,560, यहाँ पे 16,560 गांव है जो फ्लोराइड से प्रभावित है, ये ध्यान रखिएगा आप। अगला है, राजस्थान में मीरा महोत्सव 2019 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? मेड़ता सिटी। आगे बढ़ते हैं। 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस के उपलक्ष्य में राज्य स्तरीय समारोह का आयोजन कहाँ किया गया? डूंगरपुर के अंदर। वहीं राजस्थान का दूसरा प्रस्थान पूर्व उन्मुखीकरण केंद्र कहाँ शुरू किया जाएगा? PDOT सिक्कर के अंदर। शुक्रिया दोस्तों, ये थे कुछ विशेष प्रश्न। आप हमारी इन कक्षाओं से मुतासिर हैं, प्रभावित हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को शेयर किया करें।